वेलकम अगेन बेटा. नाउ वी विल डिस्कस द नेक्स्ट टू पेजेस ऑफ अवर जीके, है ना. द बुक वी प्रिफर्स ऑफ नेक्स्ट एजुकेशन. सो नाउ द एट पेज, इट इज़ अबाउट द क्रिमिनल लिटिगेशन. फर्स्ट ऑफ ऑल वी नीड टू नो अबाउट वॉट इज लिटिगेशन, है ना. देन द नेक्स्ट टॉपिक विल बी फाउंडर ऑफ इंस्टीट्यूशन एंड ऑर्गेनाइजेशंस. ओके, सो वी विल डिस्कस सम ऑफ द फ्रीडम फाइटर्स ऑल्सो अबाउट देम एंड सम मोर फेमस पर्सनैलिटीज. ओके, सो लेट्स स्टार्ट द क्लास. सो अवर फर्स्ट पेज इज अबाउट वॉट डज लिटिगेट मीन्स इन लॉ, है ना. वॉट इज लिटिगेशन? सो यू कैन सी द डेफिनेशन हियर दैट लिटिगेशन इज अ टर्म यूज टू डिस्क्राइब लीगल. लीगल मीन्स रिलेटिंग टू लॉ. ओके, सो लीगल प्रोसीडिंग्स फॉलोइंग द फिलिंग ऑफ lawsuits between two parties to enforce or defend a legal right through a court supervised process. Okay, so litigation means the legal proceedings. Okay, nothing else. Yes, so the definition here, laws are important as well as they tells us what is accepted in the society. So what is accepted in the society, hai na, what is not accepted, like the legal activities, those are accepted, hai na. We can purchase anything from any shop or any institutions also. Okay, so many things are there. So these are meant to regulate social behavior because we live in societies. Okay, we are the social animals. Okay, and define penalties associated with their violation. If we violate any of the rights of any people, then we have to fill the penalties. Okay, whether it will be the fine penalty, death penalty, or prisonal penalty, and etc. and so on. Okay, a criminal litigation is a process of trial in which a person either gets prosecuted or defends himself in a criminal court. Okay, there are a series of steps. Means first of all we have to present in a district court, then a high court, then supreme court, and so on. Okay, supreme court, SC. Now we will cover up these, fill in the blanks here. So a person cannot be called guilty, hai na, it is guilty. Okay, first one, person cannot be called guilty just by filling an FIR. Suppose किसी की कोई जा करके FIR means the first information report. Okay, this is the full form of FIR. Now if someone fill the FIR against us, so just filling an FIR we are guilty? No, है ना. तो अ पर्सन कैन नॉट बी कॉल्ड गिल्टी अंटिल इट इज प्रूवन. जब तक प्रूव नहीं होता हम उसको गिल्टी या क्रिमिनल नहीं मान सकते. ओके, सो द पर्सन इज कंसीडर्ड ओनली एन एक्यूज्ड, नॉट क्रिमिनल, इट इज एक्यूज्ड. ओके, नाउ सेकंड वन, द फर्स्ट रिटन डॉक्यूमेंट प्रिपेयर्ड ऑन रिसीविंग अ कंप्लेंट इज कॉल्ड फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट. आई हैव टोल्ड यू जस्ट नाउ दैट इट इज व्हाट द फर्स्ट इंफॉर्मेशन रिपोर्ट. ओके, now an FIR is registered in a police station, not in railway station. Okay, we get the tickets of train from the railway station, our reservation, etc. Now during the process the police starts investing in, not invest, they, why do they invest their money, hai na. So they start investigating, hai na. Investigating ka matlab hota hai wahan ja kar ke wo poochtaach karenge, hai na, and they try to solve the case. Okay, now first the case goes to the civil court, not criminal court. Pehle civil court jayega. Civil court will prove whether the person is guilty or not. Then they will transfer the accused person from civil court to criminal court. So first of all it will go to the civil court, hai na? To take the civil court. Here everyone has the right to take help of a lawyer, not a liar. Liar means jhootha, hai na? So lawyer. And where is it? Yes, take help of a lawyer and fight for the case. Okay, the lawyer will fight for the case, for the side of the accused person. Okay, now next one,
इन केस ऑफ अ सीरियस क्राइम, वेरी सीरियस क्राइम लाइक द 2611 वॉर, दैट इज नॉट अ वॉर, इट इज अ स्लीपर सेल एक्शन, है ना, डन ऑन द मुंबई ताज होटल, तो दोज पर्सन्स आर हैंग्ड टू डेथ, मीन्स दे कुड इवन बी गिवन द डेथ सेंटेंस, है ना, नॉट डिफेंस, दे गेट द डेथ सेंटेंस. ओके, वंस द एफ आई आर इज रिपोर्टेड रिकॉर्डेड द प्रोसेस अगेंस्ट द एक्यूज्ड बिगिन्स, जो एक्यूज्ड होगा उसके लिए खिलाफ फिर प्रोसेस बिगिन हो जाती है, शुरुआत हो जाती है इन्वेस्टिगेटिंग, है ना, दे स्टार्ट इन्वेस्टिगेटिंग द एक्सिक्यूटेड, सॉरी एक्यूज्ड. वंस द कोर्ट पासिस द जजमेंट द पनिशमेंट इज गिविन, जैसे ही जजमेंट पास करती है कोर्ट, कोर्ट का जज, देखो कोर्ट में कौन होता है, जज, जज विल गिव द जजमेंट. ओके, नाउ अ कन्विक्टेड पर्सन कैन लेटर अपील, नॉट अप्लाई, जस्ट ही कैन अपील टू द हायर कोर्ट, सपोज ही इज प्रूवन गिल्टी बाय द डिस्ट्रिक्ट कोर्ट, है ना, एंड ही थिंक्स ही इज एन इनोसेंट पर्सन, देन ही विल अप्लाई और ही विल अपील टू द हाई कोर्ट, है ना. इफ हाई कोर्ट ऑल्सो प्रूव्स हिम गिल्टी देन ही कैन अपील टू द सुप्रीम कोर्ट. ओके, सो दिस इज द प्रोसीजर, डिस्ट्रिक्ट टू हाई, हाई टू सुप्रीम. वेयर आर वी, हियर, अ कन्विक्टेड पर्सन कैन लेटर, ओके, द पनिशमेंट कुड बी अ प्रिशन सेंटेंस और फाइन, क्या हो सकता है, फाइन भी लग सकता है ना. जैसे आपने देखा होगा इन सेवरल प्लेसेस इट इज रिटन दैट कि स्मोकिंग हेयर, फर्स्ट ऑफ ऑल स्मोकिंग इज इंजीरियस टू हेल्थ, एंड इट इज रिटन मैनी वेयर, है ना, दैट एवरीवेयर दैट स्मोकिंग इज प्रोहिबिटेड, इफ एनी वन इज फाउंड स्मोकिंग हेयर ही शुड बी फाइन रुपीज 500 और 2 years ऑफ प्रिजन, या तो वो 2 साल के लिए जेल जाएगा या 500 रुपये उसको फाइन में दे पाओगे. ओके, सो पनिशमेंट कुड बी प्रिजन सेंटेंस और फाइन. ओके, यस, सो दिस इज द लास्ट टॉपिक हियर दैट समथिंग मोर टू नो. तो इफ पुलिस रिफ्यूजेस टू फाइल एन एफ आई आर, दिस हैपेंस अर्लियर मैनी टाइम्स, है ना, वेन वी हैव द डिस्क्रिमिनेशंस एंड प्रीजुडिसेस एंड सो ऑन. तो जो छोटे लोग होते थे, है ना, उनकी पुलिस एफ आई आर नहीं लिखती थी इन अर्लियर टाइम्स, नाउ इट इज़ नॉट देयर. तो द पब्लिक कैन सेंड अ रिटन कंप्लेन टू सुपरिंटेंडेंट ऑफ पुलिस, दैट इज एस पी, ओके, और द कंसर्न स्टेट ह्यूमन राइट कमीशन. दिस कमीशन वर्क्स फॉर द वेलफेयर ऑफ एवरी, ईच एंड एवरी ह्यूमन बींग. ओके, तो बाय रजिस्टर्ड पोस्ट ऑल्सो दे विल टेक एक्शन अगेंस्ट दैट पर्टिकुलर पुलिस स्टेशन. यू नीड टू फिल द डिटेल्स ऑफ पुलिस स्टेशन, देन द स्टेट ह्यूमन राइट्स कमीशन और एस पी, दे विल टेक सेवरल एक्शंस अगेंस्ट देम. ठीक है, ओके, सो नाउ इट इज इनफ, द अवर 8th पेज इज फिनिश्ड. नाउ वी विल मूव ऑन टू नेक्स्ट पेज विच इज अबाउट द फाउंडर्स ऑफ इंस्टीट्यूशन एंड ऑर्गेनाइजेशंस. सो बेटा, फाउंडर ऑफ इंस्टीट्यूशंस, यू नो वेयर वी गेट द एजुकेशन एंड ऑर्गेनाइजेशन, मैनी अदर थिंग्स आर देयर. चलो, तो यस, देर आर मैनी फेमस इंस्टीट्यूशन एंड ऑर्गेनाइजेशंस इन इंडिया, दे आर फॉर्म्ड फॉर डिफरेंट पर्पसेज और उन सबके मेजर रोल्स भी. ओके, सो फर्स्ट ऑफ ऑल गोपाल कृष्ण गोखले और जी के गोखले जी, ही इज बॉर्न ऑन May 9, 1866 रत्नागिरी डिस्ट्रिक्ट इंडिया, है ना, एंड डाइड इन 1915 पुणे. ही इज अ सोशल रिफॉर्मर, है ना, क्रांतिकारी रिफॉर्मर हु फाउंडेड अ सेक्रेटेरियन ऑर्गेनाइजेशन टू वर्क फॉर द रिलीफ ऑफ अंडर प्रिविलेज ऑफ इंडिया, है ना. ही लेड द मॉडरेट नेशनलिस्ट इन द अर्ली ईयर्स ऑफ इंडियन इंडिपेंडेंट मूवमेंट, जो हमारा इंडिपेंडेंस मूवमेंट हुआ था उसमें इन्होंने बहुत हेल्प की थी. ठीक है, तो ही वॉज द फाउंडर ऑफ सर्वेंट्स ऑफ, इट इज गिवन इन योर बुक, आंसर की इज गिवन, तो यू कैन टेक सर्वेंट्स ऑफ इंडियन सोसाइटी, इंडियन सोसाइटी, ही इज द फाउंडर ऑफ दिस सोसाइटी, दिस ऑर्गेनाइजेशन. ओके, नाउ मूविंग ऑन टू द नेक्स्ट वन, ही इज स्वामी दयानंद सरस्वती, द गुरु ऑफ होम, ओके, रामकृष्ण परमहंस,
ओके, दयानंद सरस्वती वॉज एन इंडियन फिलोसोफर, ही इज एन इंडियन फिलोसोफर, सोशल लीडर एंड फाउंडर ऑफ आर्य समाज. ओके, ही वॉज द फाउंडर ऑफ आर्य समाज. ओके, सो टेक दैट, दयानंद सरस्वती, ही वॉज द फाउंडर ऑफ आर्य समाज. ओके, यस. नाउ द नेक्स्ट वन, यस, ही वॉज द फर्स्ट टू गिव द कॉल फॉर स्वराज. स्वराज मीन्स अपना राज्य, अपनी स्टेट, अपना नेशन, है ना. स्वराज एज इंडिया फॉर इंडियंस. ओके, इन 1876 अ कॉल लेटर टेकन बाय लोकमान्य तिलक. ओके, नाउ मदर टेरेसा, आई नो ईच एंड एवरी स्टूडेंट मस्ट नो अबाउट दिस लेडी, है ना. हिज फुल नेम इज एनजीज गोंगसे बोजासियो. ओके, मदर मैरी टेरेसा बोजासियो ऑनर्ड इन द कैथोलिक चर्च एज सेंट टेरेसा. ओके, यू हैव लर्न हर्ड अबाउट मैनी सेंट स्कूल, दे पुट इन द बिगिनिंग ऑफ देयर नेम दे एज सेंट. तो ही इज ऑनर्ड, शी इज ऑनर्ड एज एन सेंट टेरेसा ऑफ कैलकटा, है ना. शी इज एन एल्बेनियन इंडियन रोमन कैथोलिक नन. नन मीन्स द सिस्टर वी यूज टू से. ओके, एंड मिशनरी, शी वॉज बॉर्न इन स्कोप देन पार्ट ऑफ द सोवो. अच्छा, उनके पास बहुत सारी नेशनैलिटीज थी. नेशनैलिटीज मीन्स लाइक आई एम एन इंडियन, है ना, आई हैव द नेशनैलिटी ऑफ एन इंडियन. तो शी इज एल्बेनियन इंडियन ऑटोमन यूगोस्लेविया एंड यूगोस्लेवियन, है ना. तो दीज आर द नेशनैलिटीज दैट शी हैव, है ना. शी हैव वर्कड फॉर द वेलफेयर ऑफ द चिल्ड्रन एंड द मदर, है ना, इन दीज कंट्रीज. ओके, शी ऑल्सो गेट द नोबल प्राइज, भारत रत्न, ऑर्डर ऑफ स्माइल एंड मैनी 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 अवार्ड्स. ओके, शी इज द ग्रेट पर्सनैलिटी एंड शी इज द फाउंडर ऑफ मिशनरीज ऑफ चैरिटी. मिशनरीज ऑफ चैरिटी, ओके बेटा. नाउ मूविंग ऑन टू नेक्स्ट वन, ही इज स्वामी विवेकानंद द आइडल ऑफ यूथ, है ना. तो स्वामी विवेकानंद बॉर्न नरेंद्रनाथ दत्ता, हिज रियल नेम इज नरेंद्रनाथ दत्ता, वॉज एन इंडियन हिंदू मॉन्क. ओके, ही बिलोंग्स फ्रॉम द बंगाल. ही वॉज अ चीफ डिसिपल ऑफ 19th सेंचुरी इंडियन मिस्टिक रामाकृष्णा. तो हिज गुरु वॉज रामाकृष्णा, दैट इज वाय ही फाउंडेड द रामाकृष्णा मिशन. ही फाउंडेड द रामाकृष्णा मिशन. ओके, सो ही वॉज बॉर्न ऑन 12 January 1863, दैट इज द यूथ डे. ओके, एंड डाइड 4 July 1902. नाउ नेक्स्ट इज मदन मोहन मालवीय, वेरी इंपॉर्टेंट. ही हैव फाउंडेड द बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी, है ना, बनारस हिंदू यूनिवर्सिटी. तो पंडित मदन मोहन मालवीय वॉज एन इंडियन स्कॉलर, एजुकेशनल रिफॉर्मर एंड पॉलिटिशियन, है ना. फॉर हिज रोल इन द इंडियन इंडिपेंडेंस मूवमेंट एज द 3 times प्रेसिडेंट ऑफ INC, दैट इज इंडियन नेशनल कांग्रेस, 3 times प्रेसिडेंट, है ना. ही इज ऑल्सो द फाउंडर ऑफ अखिल भारतीय हिंदू महासभा. ओके, नाउ ही वॉज बॉर्न ऑन 25 December 1861 इन प्रयागराज, विच इज अलाहाबाद. नाउ अगेन इट इज प्रयागराज, है ना. ही डाइड इन 12 November 1946 वाराणसी. हिज फुल नेम इज पंडित मदन मोहन मालवीय. ओके, ही इज द भारत रत्न, है ना. ही इज ऑनर्ड बाय एन भारत रत्न. नाउ रविंद्रनाथ टैगोर गुरुदेव, हु इज ही, इज गुरुदेव. ओके, सो आई थिंक एवरी वन नोज अबाउट देम. यस, सो ही इज द बंगाली पावर, है ना, द पोएट, राइटर, प्ले राइट, कंपोजर, फिलोसोफर, सोशल रिफॉर्मर एंड पेंटर. ही रीशेप्ड बंगाली लिटरेचर, है ना, एंड म्यूजिक एज वेल एज इंडियन आर्ट विथ कॉन्टेक्चुअल मॉडर्निज्म इन द लेट 19th एंड अर्ली 20th सेंचुरी. ओके, ही वॉज बॉर्न ऑन 7 May 1861 इन कैलकटा. ही डाइड इन 7 August 1941 सोरासाको इन कोलकाता होंगी, है ना. मैनी ऑफ द फेमस पोएम्स, मैनी थिंग्स ही हैव फाउंडेड, मैनी ऑर्गेनाइजेशंस, मैनी
institutions. Okay, and he is a professor in some university. I will get the detail, then I will share it with you. Okay, so his famous work is the poem Gitanjali. So now our answer is what? Shanti Niketan. He is the founder of Shanti Niketan. Okay? Yes. Now more to know. So Swami Chinmayanand Saraswati was the founder of Chinmaya Mission. He used Jan Yoga to teach spiritual as an art of living. He enforces about the yoga. Okay. Now thanks for watching. Now complete your book also. Okay, thank you.